ये तुम लोग खाता है, ठीक है। देखिए देखो बाबू, सच बोलो, झूठ बोलेगा तब हम मार खाने के देते लिए हैं। सर ये भी तुम खाता है, जो पक्षी मारा है इसको तुम खाता खाते है। हैं सर, ऐसा खाता खाता है है तो सर। फिर तुम झूठ काहे बोला कि खिलाएबो जी को नहीं सर, खिलाते खिलाएबो करते हैं सर। मर गया सर तो खिलाएंगे सर उसी को। अगर जिंदा रहता तो सर तो हम भी अपने हृदय में लगा सकते ठीक सर। है। वो मरा हुआ है सर। लेकिन तुम लोग खाते हो ना खाते पक्षी, हैं सर, खाते हैं। तुम लोग पक्षी खाते हो। तुम्हारी बहन लोग जो है पेट्रोल पंप पे पैसा मांगने के लिए नहीं सर, जाती, वो फिर जाती देख नहीं। झूठ बोलेगा मार देंगे हम मुंह पे थप्पड़। पेट्रोल पे पंप पे भीख मांगने के लिए जाती है, ठीक है। तुम्हारा कुछ भाई अभी जो है भीख मांगता होगा, ठीक है। और तुम्हारी माँ गोदना गोदने के लिए जाएगी, तुम्हारा भाई लोग जाके दवा बेचेगा। सही बात है गलत है? जी सर, सही बात है सही सर। बात दवा है ना? बेचे हाँ सर। दवा बेचने के लिए हाँ जाता तो है। सर